फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हैं ये मिनी समोसा जो है ये भी मैंने 4 अदद ये भी मैंने तैयार कर लिए हैं। और ये वाले जो पोटैटो रोल समोसा है ये तो बहुत ही डिफरेंट, बहुत ही यूनिक सी ये रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े की ये लगती हैं। ज़रूर बनाइएगा, नई रेसिपी है, इसको ज़रूर आपने बनाना है। एक एक स्टेप जो है ना वो देखा करें, फॉलो किया करें, ताकि आपको भी जो है ना रेसिपी जो है ना आपकी परफेक्ट बन सके। तो माशाल्लाह देखें फ्रेंड्स कितनी शानदार सी इनकी लुक है, बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची जो है ना ये समोसा